Children, today I am going to teach you tense. Everyone open chapter 12 in your book. Here given present tense. In bracket, simple, continuous, perfect, perfect continuous. Tense. Children, what is tense? Tense is any form of a verb that is used to indicate the time of an action or a state. Shows the tense of the verb. The tenses refer to present, past or future time. Tense किसी काम का समय और काम की स्थिति बताता है कि काम पूरा है या अधूरा है. Tenses is used to denote the time of an action. The three main tenses form are A, the present tense, B, the past tense, C, the future tense. Tense तीन प्रकार के होते हैं, present tense, past tense, future tense. Each of the tenses mentioned above has four forms. 1. Simple, 2. Continuous, 3. Perfect, 4. Perfect continuous. एक ही काल में क्रिया की भिन्न भिन्न अवस्थाओं को बताया जाता है, इसलिए टेंस के चार भेद होते हैं, मीन्स चार प्रकार होते हैं. पहला सिंपल, दूसरा कंटिन्यूअस, तीसरा परफेक्ट और चौथा परफेक्ट कंटिन्यूअस. We use the simple present tense to indicate an action that takes place now in the present. The simple past tense to denote an action that took place earlier in the past. The simple future tense to indicate an action that is going to take place later in the future. In we use पॉइंट वन इज सेइंग वर्ब का वह रूप जो दिखाता है कि कोई काम वर्तमान समय में होता है. पॉइंट टू वर्ब का वह रूप जो दिखाता है कि कोई काम अतीत में किसी भी समय में हुआ हो. पॉइंट थ्री वर्ब का वह रूप जो दिखाता है कि कोई काम भविष्य में समान रूप में होगा. Now look at the table given here that shows the different forms of verb play in all the tenses mentioned above. Simple, present positive, negative, interrogative, past tense, future tense. Here one sentence given, I play. You can see in present positive it is given I play. It has been changed in negative form. I do not play, like this interrogative form, do I play, past tense, I played, future, I will play. Now second point, present continuous, I am playing, in negative, I am not playing, interrogative, am I playing, past tense, I was playing, future tense, I will be playing, like this, perfect. I have played, I have not played, have I played, I had played, I will have played. Fourth form, perfect continuous, I have been playing, I have not been playing, have I been playing, I had been playing, I will have been playing. Like this, exercise it is given, so you can in this table, you can find out the different form of verb now here, and this verb has been changed according to the tense. So here, exercise A, read the following sentences and underline the verbs in different present tense forms. State the tense of each underlined verb. The first one has been done for you. Number one, I am looking at the landscape. It is present continuous tense. Children, जब भी हम देखेंगे कि verb
फर्स्ट फॉर्म रिप्रेजेंट कर रहा है किसी भी सेंटेंस में, तो प्रेजेंट टेंस होता है, उसे सिंपल प्रेजेंट कहते हैं। लाइक वर्ब अगर ईट है और ईट में एस ये लगा हो तो भी सिंपल प्रेजेंट होगा। एस कब लगाते हैं? जब हम किसी सिंगुलर सब्जेक्ट की बात कर रहे हो तो हम मेन वर्ब में एस या एस लगा देते हैं। इसी तरह प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हम पहचानेंगे एम आर एस दिया होगा। अगर ये तीन वर्ब होंगे तो हम देखेंगे कि ये हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूअस है। इसी तरह अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट में देखेंगे तो हैज़ या हैव लगा होगा, और अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में देखेंगे तो हैज़ बीन या हैव बीन होगा। पास्ट की पहचान होती है कि उसमें वर्ब का सेकेंड फॉर्म होता है। सिंपल पास्ट में वर्ब का सेकेंड होता है फॉर्म। चिल्ड्रेन, इसी तरह पास्ट कंटिन्यूअस में वॉज और वर लगे होंगे। पास्ट परफेक्ट में हैड होगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हैड बीन। नाउ कम ऑन फ्यूचर, सिंपल फ्यूचर में विल या शैल, आई और वी के साथ शैल लगाएंगे और बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ विल लगाएंगे सिंपल फ्यूचर में। फ्यूचर कंटिन्यूअस में विल और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड कर देंगे। फ्यूचर परफेक्ट विल हैव या शैल हैव लगाएंगे। इसी तरह फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में विल हैव बीन या शैल हैव बीन लगाएंगे। चिल्ड्रेन, यू कैन रिकॉग्नाइज हियर वर्ब एंड अकॉर्डिंग टू वर्ब यू हैव टू राइट टेंस नेम इन एक्सरसाइज ए विद योर ओन। नाउ एवरीवन टर्न योर पेज, कम ऑन पेज नंबर 95। हियर फीचर्स गिवन, वर्ब्स इन अ सेंटेंस इंडिकेट द टेंस, द टाइम ऑफ एक्शन आई हैव ऑलरेडी टोल्ड। जो वर्ब होते हैं वाक्य में वो हमें बताते हैं कि कौन सा टेंस है। द वर्ब फॉर्म्स चेंज अकॉर्डिंग टू द टाइम ऑफ एक्शन, सारे वर्ब के जो फॉर्म होते हैं वो समय के अनुसार बदल जाते हैं। दे कैन बी द मेन वर्ब फॉर्म्स बेस participles which generally indicate action or auxiliary verbs, या तो वो main verb होंगे या फिर auxiliary verb means is, are, am, was, were, have, has, इस तरह के verb होंगे। main verbs are various forms of action words like eat, play, sleep, read and so on। जो main verb होते हैं वो बहुत तरीके के अलग अलग एक्शन वर्ड्स होते हैं, जैसे कि यहाँ दिया हुआ ईट, प्ले, स्लीप और भी बहुत से हैं। एक्सिलरी वर्ब्स आर हेल्पिंग वर्ब्स। एक्सिलरी वर्ब क्या होते हैं? हेल्पिंग वर्ब होते हैं, लाइक बी और हैव। बी मीन्स हियर इज, आर, एम, इस तरह के, या फिर हैव। द वर्ब फॉर्म्स ऑफ बी कैन बी यूज इज, एम, आर, वॉज और वर। द वर्ब फॉर्म्स ऑफ हैव कैन बी यूज एज हैज, हैव, हैड, विल हैव, शैल हैव। All these verbs help indicate the tense. Example, Gagan is reading a novel. Here is auxiliary verb and reading main verb. The verb is reading is the present continuous tense. कैसे हम पहचानेंगे? क्योंकि यहाँ is लगा हुआ है, is, are, am जब भी रहेगा और साथ में main verb के ing जुड़ा रहेगा तो वो present continuous tense है। Example, Gagan is reading a novel. यहाँ is है, इसलिए ये कौन सा वर्ब है? एक्सिलरी वर्ब है। और रीडिंग क्या है? मेन वर्ब में आई एन जी लगा हुआ है तो यहाँ पर ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस है। इसी तरह दूसरा एग्जांपल देखिए, द बेबी हैज़ बीन प्लेइंग सिंस आफ्टरनून। हैज़ एक्सिलरी वर्ब, बीन एक्सिलरी वर्ब और प्लेइंग मेन वर्ब। यहाँ पे क्या है? हैज़ और बीन, जब भी हैज़ और बीन, बीन लगा होगा, बीन वर्ड है और एक्सिलरी वर्ब है। यह ऐसा वर्ड है जो आपको पहचान बता सकता है कि यहाँ पे प्रेजेंट
परफेक्ट कंटिन्यूअस हो सकता है, या फिर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो सकता है, या फिर फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस हो सकता है। द अबाउ सेंटेंसेज इज इन द प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। नाउ कम ऑन बी। हेयर गिवेन बी इज ऑफन यूज एज एन ऑर्डिनरी वर्ब। इट इज ऑल्सो यूज टू फॉर्म अदर टेंसेज। ये ऑर्डिनरी वर्ब की तरह काम करता है और ये अलग अलग टेंसेज में भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसे शी इज टायर्ड, हेयर इज एज अ फॉर्म ऑफ बी हैज़ बीन यूज एज एन ऑर्डिनरी वर्ब। यहाँ जो इज है ये बी का ही एक फॉर्म है और ऑर्डिनरी वर्ब की तरह काम कर रहा है। इसी तरह शी इज़ प्लेइंग, हेयर इज प्लेइंग हैज़ बीन यूज टू फॉर्म अनदर टेंस। यहाँ पे इज प्लेइंग अनदर टेंस के बारे में बता रहा है। कौन सा टेंस होगा यहाँ पर? प्रेजेंट कंटिन्यूअस, बिकॉज हेयर इज प्लेइंग है ना, ऊपर जैसे मैंने एग्जाम्पल एक्सप्लेन किया है उसी तरह ये भी सेंटेंस है। वेन बी इज़ यूज टू फॉर्म अदर टेंसेज इट इज़ कॉल्ड एन ऑक्सिलरी वर्ब। लाइक रोहन सेड आई एम टायर्ड, ऑर्डिनरी वर्ब यहाँ पे है एम। लेकिन जब यहाँ पे आई एम रीडिंग होगा तो यहाँ पे एम क्या कर रहा है? ऑक्सिलरी वर्ब बता रहा है। इसी तरह आई एम अर्ली, यहाँ पे आई एम शॉर्ट फॉर्म में है। इसको डिटेल में अगर हम लिखेंगे फुल फॉर्म तो आई और फिर ए एम एम। इसी तरह यू आर यूजली पंक्चुअल, यू एपोस्ट्रॉफी आर ई दिया हुआ है, मीन्स यू आर। रीड द टेबल गिवन बिलो टू अंडरस्टैंड यूज ऑफ वेरियस फॉर्म्स ऑफ टू बी इन द प्रेजेंट टेंस। हम यहाँ देखेंगे कि बी का किस तरह से इस्तेमाल किया गया है प्रेजेंट टेंस में। जैसे आई एम को आई एपोस्ट्रॉफी एम, इसी तरह वी आर को वी एपोस्ट्रॉफी आर ई, यू आर, शी इज, ही इज, इट इज, दे आर, और नेगेटिव में आई एम नॉट तो आई एपोस्ट्रॉफी एम और नॉट, वी आर नॉट, आई एपोस्ट्रॉफी आर ई नॉट। इसी तरह इंट्रोगेटिव एम आई आर वी आर यू, लाइक दिस। शॉर्ट फॉर्म्स आर ऑल्सो यूज वेरी ऑफन। एग्जाम्पल यू आर नॉट मीन्स यू आरंट, आर एंड और एपोस्ट्रॉफी टी लगा के लिखेंगे। ही इज नॉट, ही इजेंट। एवरीवन टर्न द पेज। आर यू नॉट, आरेंट यू, एम आई नॉट, आइंट आई। द शॉर्ट फॉर्म ऑफ एम आई नॉट इज डिफरेंट। इन ब्रैकेट गिवेन आरेंट आई इज ऑल्सो यूज्ड। दीज आर द शॉर्ट फॉर्म्स। नाउ द शॉर्ट फॉर्म ऑफ एम आई नॉट इज डिफरेंट। द वर्ब हैव मे बी यूज एज एन ऑर्डिनरी वर्ब और एज एन ऑक्सिलरी वर्ब टू फॉर्म अदर टेंसेस। इट एक्सप्रेसेस पोजिशन वेन इट इज यूज एज एन ऑर्डिनरी वर्ब। हैव का दो तरीके से इस्तेमाल होता है, एक तो वर्ब के लिए और दूसरा अधिकार दिखाने के लिए। एग्जाम्पल ए, रोशनी हैज़ अ न्यू मोबाइल फ़ोन। इन ब्रैकेट गिवन पोजिशन, इट मीन्स हैज़ यहाँ पे पोजिशन दिखा रहा है, अधिकार दिखा रहा है। बी, सामर्थ हैज़ अ गोल्फ सेट। इन ब्रैकेट गिवन पोजिशन, हेयर ऑल्सो हैज़ इज शोइंग पोजिशन। नेक्स्ट लाइन, द वर्ब हैव इज़ ऑल्सो यूज टू मिक्स टेंसेस। दूसरे तरीके का जो हैव होता है वो टेंसेस बनाने के लिए यूज़ होता है। एग्जाम्पल ए, नीता हैज़ कम्प्लीटेड द वर्क। यहाँ पे हैज़ वर्ब के लिए यूज़ हो रहा है, कंप्लीटेड के लिए, और यहाँ पे टेंस का पता चल रहा है। बी, अनुपम हैज़ गॉन आउट। यहाँ पे भी टेंस का पता चल रहा है से। लुक एट द टेबल गिवन हेयर टू अंडरस्टैंड द वेरियस फॉर्म्स ऑफ वर्ब हैव इन द प्रेजेंट टेंस। यहाँ पे हम देखेंगे हैव का डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म, पॉजिटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव। आई हैव, इन शॉर्ट आई अपोस्ट्रॉफी वी आई हैव। आई हैव नॉट, इन शॉर्ट आई हैवेंट। हैव आई, वी हैव, वी हैव नॉट, इन शॉर्ट वी हैवेंट। हैव वी, यू हैव, यू हैव नॉट, यू हैवेंट। हैव यू, शी हैज़ नॉट, शी हैज़ेंट, हैज़ शी, लाइक दिस ऑल। When we use have in interrogative sentences, we can write, "Do you have any chocolates?"
और हैव यू एनी चॉकलेट्स क्वेश्चन मार्क. चिल्ड्रेन यू हैव टू डू बी एक्सरसाइज. यू हैव टू फिल इट बी और हैव लाइक दे इन ब्रैकेट गिवन बी प्लानिंग टू वॉच द मैच ऑन टेलीविजन. सो हेयर बी यूज मीन्स इज एम आर. सो हेयर दे इज गिवन इट मीन्स प्लूरल. सो वी विल यूज हेयर आर लाइक दिस. आई डैश बी गोइंग टू द नियर बाय पार्क. आई विद आई वॉट वी विल यूज इन प्रेजेंट टेंस एम. So here you all will fill M like this. 3 to 10 you have to complete. Children, now turn your page. Come on, page number 97. Present tense. Look at the table given below to understand uses of the present tense. Simple present tense, present continuous, present perfect tense. Simple present tense to express a habitual action. जो किसी आदत में होता है किसी की, उसको एक्सप्रेस करने के लिए सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज़ करते हैं. ही गोज़ टू ऑफिस बाय कार मींस वो ऑफिस कार से जाता है. इट मींस वो हैबिचुअल है, इसलिए ही सब्जेक्ट है और उसके साथ मेन वर्ब गो. लेकिन ही सिंगुलर है तो इसलिए यहाँ पे ईएस लगा है. लाइक दिस शी इज़ प्लेइंग इन प्रेजेंट कंटिन्यूअस. सी शी इज़ प्लेइंग. She is playing, so is an ing form is showing it is present continuous now. So here subject is she, it is singular, so here is coming along with she. Like present perfect, Sumer has gone out. Here has, because जा चुका है, Sumer बाहर जा चुका है. तो जब भी last में चुका है, चुके हैं, चुकी हैं, आ रहे हैं, तो यहाँ पर has या हैव लगाएंगे. हैज सिंगुलर के साथ और हैव प्लूरल के साथ. सिंपल प्रेजेंट टेंस को पहचानने के लिए हम ये भी समझ जाते हैं कि उस वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते लगा रहता है. और इसमें हम सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट लगाकर बनाते हैं. जैसे कि ही गोज टू ऑफिस बाय कार. ही क्या है यहाँ पे? सब्जेक्ट है, गोज वर्ब है और टू ऑफिस बाय कार ऑब्जेक्ट है. तो हम क्या करेंगे यहाँ पर? ही सिंगुलर है इसलिए हम गो के साथ ई एस लगाते हैं. यानी सिंपल प्रेजेंट टेंस में सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट. वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाएंगे. जब सब्जेक्ट मेरा सिंगुलर होगा तब हम वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाते हैं, और अगर प्लूरल होगा सब्जेक्ट तो एज इट इज़ फर्स्ट फॉर्म लिख देते हैं. इसी तरह प्रेजेंट कंटिन्यूअस में सब्जेक्ट प्लस इज आर एम प्लस वी वन इट मीन्स वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और उसमें आई एन जी जोड़ देंगे प्लस ऑब्जेक्ट. इसी तरह प्रेजेंट परफेक्ट में सब्जेक्ट प्लस हैव या हैज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट. हैज या हैव कब लगाएंगे? हैज सिंगुलर के साथ और हैव प्लूरल के साथ. नाउ टेबल में पॉइंट टू देखिए. टू एक्सप्रेस साइंटिफिक फैक्ट्स एंड जनरल ट्रूथ्स. जब भी हम कोई साइंटिफिक फैक्ट्स या फिर जनरल ट्रूथ मीन्स सच्चाई या फिर कोई फैक्ट के बारे में जो बिल्कुल सच हो, तथ्य के बारे में बात करेंगे, तो हम सिंपल प्रेजेंट में लिखते हैं. लाइक द सन गिव्स अस लाइट एंड एनर्जी. यहाँ पे सन हमें क्या देता है? लाइट और एनर्जी. तो ये तथ्य सही है ना, साइंटिफिक फैक्ट है, इसलिए यहाँ पे हम गिव्स लिख रहे हैं. द सन क्योंकि एक है इसलिए गिव में एस लगा हुआ है. वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस. उसी तरह प्रेजेंट कंटिन्यूअस कॉलम में आइए. शी इज लर्निंग टू स्विम एट क्लब दीज डेज. यहाँ पे लर्निंग है क्यों? आई एन जी है ना, लर्न के साथ आई एन जी, तो इसीलिए ये कौन सा वाक्य होगा? प्रेजेंट कंटिन्यूअस. इसी तरह ही हैज बीन ऑन लीव सिंस लास्ट वीक. यहाँ पे क्या है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस
है ना। तो यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो गया, क्योंकि यहाँ बीन भी लगा हुआ है, तो इसीलिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है ये। टू एक्सप्रेस अ फ्यूचर इवेंट दैट इज़ पार्ट ऑफ फिक्स प्रोग्राम और टाइम टेबल, जब भी कोई इवेंट फ्यूचर में कोई प्लान होता है या टाइम टेबल होता है, तो उसके लिए हम सिंपल प्रेजेंट की बात करते हैं। जैसे द डेलीगेशन लीव्स फॉर जिनेवा ऑन संडे, यहाँ पे लीव्स है डेलीगेशन में, और लीव्स क्यों है, क्योंकि ये सिंगुलर है, यहाँ पे एस लगा हुआ है। इसी तरह प्रेजेंट कंटिन्यूअस, द लेडीज आर गोइंग फॉर अ मूवी दिस संडे, यहाँ आर गोइंग। इसी तरह शीना हैज़ कम्प्लीटेड द इंजीनियरिंग कोर्स, यहाँ पे हैज़ कम्प्लीटेड, इट मीन्स हैज़ हैव, पहचान किसकी है, प्रेजेंट परफेक्ट की। नाउ ऑल ऑफ यू कम ऑन हेयर, फॉर्म्स ऑफ सिंपल प्रेजेंट टेंस, लुक एट दिस पॉइंट, हेयर इज़ अ टेबल विच शोज डिफरेंट सिंपल प्रेजेंट टेंस फॉर्म्स ऑफ द वर्ब सिंग। यहाँ पे सिंग का देखिए कितने तरीके से इस्तेमाल हो रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में हम सिंग का कैसे यूज़ कर रहे हैं। आई सिंग, आई डू नॉट सिंग, डू आई सिंग, इट मीन्स यहाँ पे सिंपल प्रेजेंट टेंस का पूरा कॉलम है और इसमें वर्ब सिंग का इस्तेमाल हो रहा है। तो पॉजिटिव में सबसे पहले आई सिंग, क्योंकि आई को प्लूरल मानते हैं इंग्लिश ग्रामर में, तो आई और वी के साथ एस आई एस का यूज़ नहीं करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में, इसलिए एज इट इज़ सिंग, आई सिंग, आई डू नॉट सिंग। डू इसलिए लगाएं क्योंकि आई के साथ डू लगता है, डू आई सिंग क्वेश्चन मार्क, वी सिंग, वी डू नॉट सिंग, डू वी सिंग, यहाँ आई और वी मैंने बताया है कि प्लूरल जैसा ही काम कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पे सिंग सिंग लगा हुआ है, कहीं भी एस नहीं लगा हुआ है। उसी तरह नेगेटिव में भी डू नॉट आई के साथ भी, वी के साथ भी, इसी तरह इंट्रोगेटिव में भी डू आई के साथ भी, डू वी के साथ भी। नेक्स्ट नंबर थ्री, यू सिंग, यू डू नॉट सिंग, यू डू यू सिंग, यहाँ भी यू को प्लूरल की तरह देखते हैं हम इंग्लिश ग्रामर में, इसलिए यहाँ पे भी सिंग के साथ एस आई एस नहीं लगा है। नाउ यू ऑल सिंग, यू ऑल डू नॉट सिंग, डू यू ऑल सिंग, यहाँ पे भी यू फर्स्ट है सब्जेक्ट हमारा, इसलिए एज इट इज सिंग को लिख दिया गया है। नेक्स्ट ही स्लैश सी शी स्लैश इट सिंग्स, अब यहाँ पे ही शी इट की बात हो रही है, इसलिए सिंग के साथ एस लगा दिए हैं। तो आप लोग ये याद रखिए कि जब भी सिंगुलर होगा हमारा सब्जेक्ट, तो उसमें वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाते हैं, लेकिन आई वी और यू के साथ सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रहेगी, इसमें एस या ई एस नहीं रहेगा। इसी तरह दे सिंग, दे ऑलरेडी प्लूरल है, इसलिए सिंग को एज इट इज़ लिखा है इन्होंने। दे डू नॉट सिंग, डू दे सिंग। नोट द सिंपल प्रेजेंट टेंस इज ऑल्सो यूज टू प्रूवर्ब्स एंड सेंग्स एज दे रिफर टू परमानेंट ट्रूथ। यहाँ पे प्रूवर्ब जो कहावत होती है उसमें भी हम सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज़ करते हैं। ए स्टिच इन टाइम सेव्स नाइन, बी अ रोलिंग स्टोन गैदर्स स्नो मॉस, ये दोनों कहावत हैं, इसलिए सेम वर्ब एज इट इज़ वी वन है यहाँ पर, लेकिन जो सिंगुलर दिखा रहा है सब्जेक्ट उसके साथ एस या ई एस लगा हुआ है। द सिंपल प्रेजेंट टेंस इज़ यूज टू एक्सप्रेस नेचुरल क्वालिटीज़ एंड प्रोफेशनल एक्टिविटीज़। सिंपल प्रेजेंट टेंस में हम नेचुरल क्वालिटीज़ और प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ को भी ऐड करते हैं। ए शुगर टेस्ट इज स्वीट, या नेचुरल क्वालिटी है। बी अ डॉक्टर ट्रीट्स पेशेंट, प्रोफेशनल एक्टिविटी है। इन द सिंपल प्रेजेंट टेंस वी जनरली यूज द रूट फॉर्म ऑफ द वर्ब, बट विथ शी ही इट एंड अदर सिंगुलर सब्जेक्ट इन द थर्ड पर्सन वी एड एस और ई एस टू द रूट फॉर्म। मेन वर्ब में हम, अभी मैंने बताया था, मेन वर्ब में एस या ई एस जोड़ेंगे जब हम सिंगुलर की बात करेंगे। ही locks the entrance gate every night. Now the negative sentence is formed by writing subject plus do या does plus not plus base form of the verb. अगर हमें negative sentence बनाना होगा तो सबसे पहले हम subject को लिखते हैं, फिर do या does दोनों में से कोई एक लिखते हैं। इन दोनों का चॉइस हम subject के अकॉर्डिंग करेंगे। subject अगर singular होगा तो does, subject अगर plural होगा तो do, plus not plus base। बेस फॉर्म मीन्स मेन
जो एक्शन वर्ड है एज इट इज़ उसको कहते हैं बेस फॉर्म या रूट फॉर्म। एवरीवन टर्न द पेज। एग्जाम्पल द बॉय डज नॉट रीड नॉवेल्स। यहाँ पे द बॉय क्या है सब्जेक्ट, द बॉय सिंगुलर है इसलिए यहाँ पे प्लस डज प्लस नॉट प्लस बेस फॉर्म ऑफ वर्ब यानी मेन वर्ब। नाउ द इंट्रोगेटिव सेंटेंसेज इज फॉर्म बाय राइटिंग डू स्लैश डज प्लस सब्जेक्ट प्लस बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस क्वेश्चन मार्क। इट मीन्स डज द बॉय रीड नॉवेल्स, यहाँ जो डज नहीं के पहले लगा था ऊपर वाले वाक्य में एग्जाम्पल देखिए वही डज यहाँ पे पहले हो गया है क्योंकि इंट्रोगेटिव है क्वेश्चन पूछ रहा है तो इसलिए पहले डज फिर द सब्जेक्ट और फिर बेस फॉर्म मीन्स मेन वर्ब। फॉर्म्स ऑफ प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, अब देखिए कि कैसे प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के फॉर्म बनते हैं। अभी आपने सिंपल प्रेजेंट पढ़ा था, अब प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। द फॉर्म ऑफ प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस इज एम इज आर प्लस आई एन जी फॉर्म। द नेगेटिव फॉर्म इज एम इज आर प्लस नॉट प्लस आई एन जी फॉर्म प्लस वर्ब। तो हम देख रहे हैं कि जब भी हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात करेंगे तो आई एन जी होगा, वर्ब के लास्ट में आई एन जी, ये इसकी पहचान है। इसको फॉर्म करने के लिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस के कोई भी सेंटेंस को बनाने के लिए हम सबसे पहले सब्जेक्ट लेते हैं फिर इस एम आर इन तीनों में से कोई एक मीन्स अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। अगर आई है तो एम, ही शी है तो इस, या कोई भी प्लूरल है तो आर, प्लस जो मेन वर्ब है लाइक सिट ईट प्ले उसमें आई एन जी ऐड करते हैं प्लस ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल्स आप देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। नाउ वर्ब्स नॉट यूज्ड इन कंटिन्यूअस टेंस, देयर आर सम वर्ब्स विच आर यूज्ड इन द सिंपल प्रेजेंट टेंस बट नॉट इन द प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। कुछ ऐसे वर्ब हैं जो मेन वर्ब हैं वो सिर्फ प्रेजेंट कंटिन्यूअस में यूज़ नहीं किए जाते हैं, बाकी सारे में वो यूज़ करे जाएंगे लेकिन प्रेजेंट कंटिन्यूअस में उनका यूज़ नहीं होता है। लाइक वर्ब्स ऑफ फीलिंग्स एंड इमोशंस लाइक डिज़ायर वॉन्ट फेयर हेट डिसलाइक रिस्पेक्ट एंड अप्रिशिएट। लाइक हम कभी नहीं बोलेंगे डिज़ायरिंग वॉन्टिंग फेयरिंग, ऐसे नहीं, इनका यूज़ आई एन जी लगा कर नहीं करते हैं। ही इज़ रिस्पेक्टिंग हर, गलत है ये, ही रिस्पेक्ट्स हर, ये सही है। इसी तरह बी वर्ब ऑफ मेंटल स्टेट और एन एक्टिविटी, डिसएग्री अग्री बिलीव डिसबिलीव ये सारे वर्ड्स हैं। शी इज़ डाउटिंग, हरीज वर्जन ऑफ द स्टोरी गलत है, शी डाउट्स हरीज वर्जन ऑफ द स्टोरी, ये सही है। इसी तरह यहाँ पे पूरे टिक लगे हुए हैं जो सही है और क्रॉस है जो गलत है, आप इसे पढ़ लीजिएगा। चिल्ड्रेन नाउ यू हैव टू कंप्लीट एक्सरसाइज सी। नाउ टर्न द पेज। फॉर्म ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, इसको बनाने के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट प्लस हैज या हैव प्लस नॉट प्लस पास्ट पार्टिसिपल ऑफ द वर्ब मीन्स वर्ब का थर्ड फॉर्म। पास्ट पार्टिसिपल मीन्स वर्ब का थर्ड फॉर्म। जैसे ही हैज जस्ट फिनिश्ड हिज प्रोजेक्ट वर्क, हैज़ लगा इन्होंने क्योंकि हैज़ क्यों लगाया, क्योंकि सब्जेक्ट ही है सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ हैज़ प्लूरल के साथ हैव, और फिनिश का फिनिश लिया है इन्होंने मीन्स फिनिश हमारा मेन वर्ब है, इन्होंने ई डी इसमें लगा दिया तो ये वी थ्री मीन्स वर्ब का थर्ड फॉर्म हो गया। इसी तरह दे हैव लेफ्ट फॉर हरिद्वार बाई कार, दे के साथ हैव क्योंकि दे प्लूरल है, और लीव का लेफ्ट इन्होंने कर दिया थर्ड फॉर्म क्योंकि ये हैव या हैज वाले सेंटेंसेस हैं मीन्स प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। चिल्ड्रेन यू हैव टू कंप्लीट डी एक्सरसाइज डी एक्सरसाइज ई। नाउ टर्न द पेज। डिफरेंस बिटवीन सिंपल प्रेजेंट एंड प्रेजेंट कंटिन्यूअस, आपको पहले ही पता चल गया होगा कि सिंपल प्रेजेंट और प्रेजेंट कंटिन्यूअस में क्या डिफरेंट है। इसमें थोड़ा सा ये डिफरेंस है कि दोनों में सब्जेक्ट के साथ वर्ब का यूज़ होगा, फर्स्ट ही फॉर्म का यूज़ होगा वर्ब में, लेकिन सिंपल प्रेजेंट में वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है उसमें एस या ई एस लगाते हैं जब सिंगुलर हमारा सब्जेक्ट हो।
लेकिन प्रेजेंट कंटिन्यूअस में वर्ब के पहले इस आर एम यानी बी का यूज़ करेंगे और वर्ब में आईएनजी जुड़ा रहेगा। आईएनजी से हम पहचान लेंगे कि हमारा वर्ब कंटिन्यूअस में है, मीन्स प्रेजेंट कंटिन्यूअस इस आर एम प्लस आईएनजी। नाउ ऑल ऑफ यू डू दिस करेक्ट यूज ऑफ सम वर्ब्स हैव। When have is used to show position or condition, we do not use it in the present continuous tense. जैसे I have a digital camera, तो हम present continuous में नहीं करेंगे, हम ये नहीं बोलेंगे I am having a digital camera, ये गलत है। I have a digital camera, is this correct? Yes, it is correct only. She has a toothache, means हम ये नहीं बोलेंगे she is having a toothache, है ना, हम ये बोलेंगे शी हैज़ अ टूथेक। सो हैव का यहाँ नीचे भी यूज़ दिया हुआ है, कैसे करना है। चिल्ड्रन यू हैव टू कंप्लीट एक्सरसाइज एफ ऑल्सो, जी ऑल्सो, एच ऑल्सो, आई ऑल्सो, जे ऑल्सो। आई हैव क्लिक्ड दैट पिक्चर एंड सेंड यू इन विच ऑल द एक्सरसाइजेस हैज़ ऑलरेडी सॉल्व। सो यू हैव टू कॉपी and complete all the exercises. Thank you, class.